अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनों, वेलकम टू माय चैनल बाजी नसीम किचन में। मैं अपने प्यारे प्यारे बहन भाइयों को वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ पुरानी से पुरानी खांसी उसको ख़त्म करने के लिए ये मैं आपके साथ टोटका शेयर कर रही हूँ, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए तो फिर स्टार्ट करें। सिर्फ 4 चीज़ों की हमें ज़रूरत है। सबसे पहले ये देखें, ये मेरे पास 3 ये वाले चम्मच जो हैं ये देसी घी के हैं और ये देसी घी ही में तैयार होनी है। उसके अलावा इसमें जाएंगे 3 चम्मच। हमारे पास जितना घी है उतने ही हमने इसमें चीनी शामिल करनी, 2 और ये 3 हो गए। इसको हमने कर देना अच्छी तरह मिक्स। उसके अलावा इसमें जाएगी, ये देखें, ये काली मिर्च, ये इतनी, ये ½ टी स्पून है काली मिर्च इसमें शामिल होगी। और ये देखें, ये मेरे पास पिपली है, ठीक है। ये देखें, ये गरम मसाला ही है, ये उसमें कबाबों में भी ये मसाला जाता है। तो इसको हम पहले पीस लेते हैं। ½ टी स्पून हमने डालनी है काली मिर्च और उसका ½ से भी कम टीस्पून जो है ना वो हमने ये पिपली डालनी। तो चले पहले हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। सबसे पहले हम घी और चीनी को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। फिर मैं आपको बता रही हूँ, ये जो आजकल खांसी वगैरह चल रही है खराश के साथ, या पुरानी से पुरानी खांसी है या रुक रुक के खांसी आ रही है, उसके लिए मैं आपके साथ टोटका शेयर करने लगी हूँ। इंशाल्लाह ताला ये आप इसकी मैंने गोलियाँ बनानी, 1 से 2 गोली अगर आप खा लेंगे, एक सुबह एक शाम, तो इंशाल्लाह ताला आपको खुद पता चल जाएगा कि ये कितनी फ़ायदेमंद चीज़ है। तो ये आप आगे भी अगर किसी को खांसी वगैरह या इस तरह के दमा या कोई मसला है तो ये रेसिपी आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। तो चीनी हमारी होगी मिक्स। अब हम मसाला पिपली को ग्राइंड कर लेते हैं। उसको तैयार करने से पहले इस तरह किसी भी बर्तन में पेपर लगा के इसके ऊपर हमने ऑयल लगा देना है। ऑयल लगाने के बाद हमने ऑयल को हाथ या ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से लगा लेना है। अब ये क्या करना है, ये हम जब अगला प्रोसीजर करेंगे तो फिर आपको बताएंगे कि हम ऐसे क्यों कर रहे हैं। जी, सबसे पहले हम इसमें ये जो चीनी और घी हमने मिक्स किया ये निकाल के इसमें डाल देंगे। और अब हम इसके नीचे फ्लेम जला देते हैं। यहाँ पे हमने हाथ को रोकना नहीं है, चीनी और घी को हमने हिलाते जाना है, क्योंकि हमने इसको जलाना नहीं है, इसको हमने पिघलाना है, दोनों चीज़ों को। मैं आपको फिर दोबारा रिपीट कर रही हूँ, 2-3 चम्मच हमारे पास देसी घी के थे और 3 चम्मच ही हमने इसमें चीनी शामिल की है। घी और चीनी हमारे मिक्स हो गए। अब मैं इसमें ये देखें, ये ½ टी स्पून इसमें काली मिर्च और ये जो मैंने पिपली को पीस लिया ये मैं शामिल करने लगी। ये बस 2 चीज़ें ही जानी और इसको हमने अब अच्छे तरीके से चूल्हे से मैंने इधर कर लिया, इनको अच्छे तरीके से अब हम मिक्स करेंगे। ये देखें ज़रा, ये इस तरह का है। हमने थोड़ी थोड़ी देर बाद चूल्हे के ऊपर करते जाना है और इसको मिक्स करते जाना है। जी, ये पक के तैयार हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, फिर हम इसको ड्रॉप इसके डाल के उस पेपर के ऊपर जो है, जिस पेपर को हमने ऑयल लगाया है, तो फिर हम इसकी गोलियां बनाते हैं। ये देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह ये तैयार है। और अब हम इसको ये देखें इस तरह
हमने इसके ड्रॉप्स गिराने हैं। इतने इतने ही साइज़ की हमने इसकी कैंडी बना लेनी है। जी इसी तरह मैं तमाम कैंडी को तैयार करके दिखाती हूँ आपको। देखें माशाल्लाह माशाल्लाह हमारी कैंडी बन के तैयार है। ये देखें कितनी इजी ये उतर रही है और इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगा। जैसे जैसे ही हमने इसको इसके ऊपर डाला है ये साथ साथ ही होती गई है। माशाल्लाह माशाल्लाह ये देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी कैंडी बन के तैयार है। ये देखें आप आवाज़ भी आ रही है। और ये जिस को भी इस वक्त खांसी लगी हुई है, ये मौसम ठीक नहीं है, ये सिर्फ दिन में एक ही खानी है, ज़्यादा नहीं खानी। 2 दिन आप खा के इसको ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से खांसी ख़त्म हो जाएगी। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।